नमस्कार जी। मैं एक आप जी नाल ਜ਼ਰੂਰੀ ਬੇਨਤੀ ਸ਼ੇਅਰ करने जा रहा। अगर आप जी कोई विदेश तो इलैक्ट्रॉनिक आइटम जिस तरह के मोबाइल ਜਾਂ लैपटॉप मंगवाना चाहते हो बाई कोरियर ਜਾਂ बाई पोस्ट, उसके उत्ते काफ़ी कस्टम ड्यूटी पैंदी है और वो आप जी को काफ़ी महंगा पेगा। इस करके हो सके तो आप जी बाई हैंड ही, अगर आप जी का कोई भैन भरा रिश्तेदार विदेश तो आता है, उस रस्ते मंगवाओ। वो भाएँ इंडिया के किसी कोने में भी आ जाए, जिस तरह बॉम्बे, महाराष्ट्र, दिल्ली, पंजाब, किते भी आता है, उत्थों आके चीज़ तक पहुँच जाएगी। उत्थों डोमैसटिक कोरियर मंगवा के आप जी अपने घर चीज़ मंगवा सकते हो। वो आप जी को बहुत सस्ती रहेगी। धन्यवाद जी। जय हिंद जी।